अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करता हूँ अल्लाह के फजल से अच्छे होंगे और जहाँ होंगे खुश होंगे। आज हम नई वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। आज हमारे पास मौजूद है Lenovo D590, जिसकी हम डिसअसेंबलिंग करने जा रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी, आखिरी तक देखिएगा ज़रूर कंप्लीट। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आइए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।
देखा दोस्तों किस तरह हमने इसको लिनोवो मतलब लैपटॉप को डिसअसेंबल किया है। अब इसका ये जो वीजे पोर्ट है इसको भी हम इसको फिक्स करेंगे। ये देखें ये लूज़ हो जाता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, पाकिस्तान जिंदाबाद।